वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। गर्मी के अंदर जब सर्दी जुकाम होता है तो बहुत ज्यादा परेशानी हो जाती है। सर्दी के अंदर हम सर्दी जुकाम को जल्दी से ठीक कर सकते हैं। उसके लिए बहुत सारे ऐसी गर्म चीजों का सेवन करके और सर्दी जुकाम को बिल्कुल भगा सकते हैं। गर्मी के अंदर ना तो कोई गर्म चीजों का सेवन कर सकते हैं, ना ही वो बिल्कुल भाती है। ऐसे में अगर सर्दी जुकाम होता है तो उसको हम ऐसे कैसे ठीक करें, तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय है। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आता है, ये उपाय पसंद आता है, तो इसे शेयर करें, लाइक करें और नए दर्शक सब्सक्राइब करें। एक बेल आइकन होता है, उसे जरूर प्रेस करके रखें ताकि मैं जब भी वीडियो पोस्ट करूं आप तक मिल सके। के मौसम में सर्दी जुकाम होने के बहुत सारे कारण होते हैं। अगर आप एकदम से कोई गर्म हो रही है, आपको वो ठंडा खा लेते हैं, या फिर तुरंत आपको गर्मी हो रही है और आप एसी के अंदर चले जाते हैं, या फिर एसी के अंदर से बाहर एकदम से गर्म मौसम में निकल जाते हैं, धूप के अंदर रहते हैं और एकदम से पसीना रहता है, या फिर कोई कोल्ड ड्रिंक पी लिया आपने या नींबू पानी ले लिया, ऐसे में भी आपको एकदम से सर्दी लग जाती है। और सर्दी हो जाने के कारण बहुत सारी तकलीफ होने लगती है। यानी कि सर्दी होने पे आपका सिर पानी होने लगेगा, आपके नाक में से पानी निकलने लगेगा, या फिर नाक पूरी तरह से जाम हो जाएंगे, गले में खिचखिच होने लगेगी। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं हो जाती है। तो यहाँ पर एक छोटा सा उपाय है। इसे करने के बाद जो गर्मी के अंदर जो सर्दी जुकाम होता है उसको आप बिल्कुल सही कर सकते हैं। आपको लेना है 1 चम्मच शहद, लेना है आपको इलायची का पाउडर। यानी कि अगर आपने 1 चम्मच शहद लिया है तो यहाँ पर 2 इलायची का पाउडर बना लीजिए, या फिर इलायची के ऐसे ही दाने लीजिए। अंदर आपको मिक्स कर लेना है थोड़ा सा नींबू का रस। इस मिश्रण को बना लीजिए। तो आप क्या करें, कटोरी ले लीजिए, उसमें 1 चम्मच शहद डाल दीजिए, उसमें 2 इलायची का पाउडर मिक्स कर लीजिए और उसमें थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ लीजिए। मिश्रण को आपको दिन में 2 बार लेना है और उसके बाद आपको गर्म पानी पीना है। यानी कि अगर आपने वो मिश्रण लिया है तो उसके ऊपर आपको सिर्फ 1 घूंट या फिर 1 कप पानी ही पीना है, इससे ज्यादा पानी नहीं पीना है। दिन में 2 बार अगर आप इस तरह से इस मिश्रण को लेते हैं तो आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाता है। तो गर्मी के अंदर अगर आपको सर्दी जुकाम हो गया है तो इस मिश्रण का यूज करके आप बिल्कुल आपके इस सर्दी जुकाम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती है और इसे करने के बाद आपको कुछ फायदा मिलता है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।